हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल एजुकेशन मानिया में एक बार फिर। दोस्तों आज मैं लेके आ गया हूँ आपके एसएससी सीएचएसएल के आपके 20 मार्च के जो जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे लेके आ गया हूँ। आपको पता है कि यार 20 मार्च का जो पेपर हुआ आपके मैं चारों शिफ्ट के क्वेश्चन मैंने यहाँ पर जितने हो सके मेरे से मर्ज करके लेके आया हूँ मैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए आगे वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो यहाँ फर्स्ट शिफ्ट के मैं क्वेश्चन करने वाला पहले। तो पहला क्वेश्चन ये पूछा था कि विजयनगर की कैपिटल क्या है। यहाँ पर तो पूछा था विजयनगर की जो कैपिटल है वो हम्पी थी। हम विजयनगर की पहली कैपिटल जो बनी थी हम्पी थी। विजयनगर जो है कर्नाटक राज्य में स्थित पाया जाता है। विजयनगर नॉर्थ कर्नाटक में पाया जाता है वैसे एग्जैक्टली। यहाँ पर ये पूछा था कि 2022 में सिंगापुर ओपन किसने जीता था। तो पीवी सिंधु ने जीता था सिंगापुर ओपन 2022 का। एक पूछा था शाही स्नान से रिलेटेड होता है ना, शाही स्नान जो होते हैं तो ये कहाँ पर होते हैं। तो ये कुंभ के मेले में जो होते हैं शाही स्नान होता है। और कुंभ का मेला कब लगता है? हर 12 साल बाद लगता है। और ये कहाँ पर लगता है? ये इलाहाबाद के संगम नदी के किनारे लगते हैं ये। एक क्वेश्चन पूछा था कि ये कौन सा डांस फॉर्म होता है जिसमें आई कांटेक्ट बिल्कुल नहीं किया जाता। तो मणिपुरी होता है डांस फॉर्म जिसमें आई कांटेक्ट का यूज़ नहीं होता। तो मणिपुरी इसका आंसर हो जाएगा आपका। बाकी आप मुझे एग्जैक्ट बता सकते हैं कि यहाँ पर इसमें कुछ डाउटफुल थे कि कौन सा क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछा गया था। तो अगर ये डांस फॉर्म से यही क्वेश्चन था या फिर इसके अलावा कुछ और था तो आप बता सकते हैं, क्योंकि दो क्वेश्चन बताए गए मुझे डांस फॉर्म के। एक पूछा गया था यहाँ पर कंप्यूटर से रिलेटेड पूछा गया था आरपीजी की फुल फॉर्म। तो ये रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर होती है इसकी फुल फॉर्म आरपीजी की। यहाँ पर पूछा था टीपू सुल्तान की कैपिटल क्या होती है। तो टीपू सुल्तान की कैपिटल जो है श्रीरंगपट्टनम जो है टीपू सुल्तान की कैपिटल होती है। एक आर्टिकल 371 ए से रिलेटेड था जिसमें नागालैंड को जो है स्पेशल पावर्स देने की बात की गई है। आर्टिकल 371 ए पे ये कहता है कि नागालैंड को जो है जो भी इनके रिलेटेड जो भी बिल्स होंगे आर्ट बिल्स वगैरह या कॉन्फेसिस या फिर जितने भी तरह के मतलब अपराध नियम कानून जो भी इनके दंड संहिता लगती है तो इनके लिए कहीं कहीं अपराधों पे जो है छूट पाई गई है। और कहीं कहीं पर जो बिल्स हैं स्पेशल इनके मनी बिल्स या फिर और भी फाइनेंशियल बिल्स तो उस पर जो है एक स्पेशल प्रिविलेज दी गई है नागालैंड की संसद नागालैंड की जो विधानसभा में जो स्पेस उनको अलग प्रिविलेज दी जाती है संसद में। तो इसके बारे में रिलेटेड मेंशन किया है आर्टिकल 371 ए पे। तो नागालैंड इसका आंसर हो जाएगा आपके। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि फ्रेंच ओपन 2022 का किसने जीता। तो ये राफेल नडाल ने जीता था फ्रेंच ओपन 2022 का। इसके अलावा यहाँ पर पूछा था कि सह्याद्री रेंज ये किधर की तरफ किस साइड पड़ती है। तो ये आपके वेस्टर्न घाट्स में पड़ती है सह्याद्री रेंज। सह्याद्री हिल्स जो है वेस्टर्न घाट्स में सबसे बड़ी हिल्स है सह्याद्री रेंज ऑफ माउंटेन। तो इसका सही आंसर सह्याद्री हिल्स हो जाएगा। यहाँ पर इसके अलावा जो है आपको इसके अलावा और कुछ क्वेश्चन जो थे पूछे गए थे आपके फर्स्ट शिफ्ट में। बता दूँ कि वाटर स्पोर्ट पार्क जो है ये अनुराग ठाकुर जो हमारे अभी के करंट स्पोर्ट्स मिनिस्टर है तो वाटर स्पोर्ट पार्क की जो थी ये इसका उद्घाटन कहाँ पर किया वाटर स्पोर्ट पार्क का। तो ये आपके हिमाचल प्रदेश में किया था बिलासपुर में। इसके अलावा यहाँ पर एक पूछा था कि फैट्स में जो है सोल्यूबल कौन सा विटामिन जो होता है फैट्स में सोल्यूबल होता है। तो फैट्स में सोल्यूबल में उसमें से चार में से एक ऑप्शन बताना था आपको। तो मैं बता दूँ विटामिन ए, डी और ई। विटामिन ए, डी और के ये जो तीन ऐसे विटामिन है जो आपके फैट्स में सोल्यूबल होते हैं। तो यहाँ पर इनमें से जो भी ऑप्शन में होगा वो आपको उसका बताना है। और इसके अलावा यहाँ पर पूछा गया था कि दी वाइड रेंज ऑफ लाइफ के नाम से कुछ पुस्तक लिखी थी, द वाइड रेंज ऑफ लिविंग लाइफ। तो कुछ इस नाम से पुस्तक लिखी थी। तो इसके आपको बताने थे कि इसके ऑथर कौन है। तो इसके ऑथर जो है अमिताभ घोष हैं इसके ऑथर। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके यहाँ पर। इसके अलावा एक पूछा गया था आपके यहाँ पे ग्राम सेवा कार्यक्रम जो है ये किस ऑर्गेनाइजेशन या किस बैंक ने चलाई थी ग्राम सेवा कार्यक्रम 2022 में। तो ये कार्यक्रम चलाया था आपके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एसबीआई ने। इसके तहत उन्होंने जो 6 गाँवों को जो है उन्होंने यहाँ पर जो है एक ग्राम सेवा कार्यक्रम 6 गाँवों के में जाके इन्हें चलाया गया था जिसमें जो आर्थिक सहायता जो है इसमें इसके तहत एसबीआई जो है उन गाँवों को देने वाली उन गाँवों के न्याय पंचायतों को देने वाली थी। तो एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि ग्राम सेवा कार्यक्रम किसने चलाया था। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो आपके शिफ्ट 1 में पूछे गए थे। अब शिफ्ट 2 के क्वेश्चन में आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन पूछा गया था कि पिच ब्लैक वॉर जो है ये कहाँ पर हुआ था। तो आपके ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। बाकी यहाँ पर एक द लिविंग माउंटेन तो ये पुस्तक जो है ये अमिताभ घोष ने आपकी लिखी थी द लिविंग माउंटेन। ये आपके सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था क्वेश्चन। बाकी वाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्ट जो था ये किसके बीच समझौता हुआ था। तो ये समझौता जो था न्यूजीलैंड के साथ हुआ था। वाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्ट जो कि भारत और न्यूजीलैंड की जो ब्लू नेवी है उनके बीच ये जो हुआ है समझौता इंडिया न्यूजीलैंड की और न्यूजीलैंड की ब्लू नेवी के बीच, जिसके तहत यहाँ पर जो है जितने भी एक्स्ट्रा शिपिंग्स होंगी जहाँ पर शिपिंग के लिए जो समझौते किए जाएंगे जो भी पोर्ट से रिलेटेड जो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा वो न्यूजीलैंड की शिपिंग के द्वारा यहाँ पर करवाया जाएगा। यहाँ पर एक पूछा गया था वाटर पार्क के बारे में पूछा गया था।
हिमाचल प्रदेश में एसपी जो मैंने आपको बता भी दिया है। बाकी यहाँ पर 2022 के ऑस्कर डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड पूछा गया था, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म का पूछा गया था यहाँ पर एक अवार्ड के ऊपर कि बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म कौन सी है। तो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म जो है द समर ऑफ सोल जो थी 2022 की बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म थी। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा द समर ऑफ सोल। एक यहाँ पूछा गया था द क्वीन ऑफ बास्केटबॉल, तो कुछ ऐसा रिलेटेड क्वेश्चन था, ऐसे एक्सैक्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर नहीं पता चला है। बाकी ये पूछा गया था कि गरबा जो है किस राज्य का नृत्य है, तो ये पूछा गया था सिंपल सा ही, ये यहाँ पे गुजरात राज्य का नृत्य हो जाएगा गरबा। बाकी इसके अलावा पूछा गया था कि ये सीडीएस जो है अभी वर्तमान में जो भारत के सीडीएस कौन है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तो ये रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जो है ये इसके सीडीएस बने हैं अभी भारत के रिसेंटली। बाकी यहाँ पर ट्री रूट ब्रिज जो पूछा गया था, ट्री रूट ब्रिज जो है ये कहाँ पर पाया जाता है, तो ये आपके मेघालय में पाया जाता है। इसके अलावा पूछा था कि सिक्किम जो है किस अमेंडमेंट के तहत जो है भारत में एक पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त किया था उन्होंने, तो ये 36वां अमेंडमेंट एक्ट था, ये 1975 में 36 अमेंडमेंट एक्ट जो था जो पास हुआ था, जिसके तहत सिक्किम जो था भारत का पूर्ण राज्य के रूप में इसको अपनाया गया था। बाकी 2028 में समर ओलंपिक जो थे ये कहाँ होने वाले हैं, तो ये लॉस एंजलिस में होने वाले थे, ये बताया गया था। बाकी इसके अलावा जो है यहाँ पर विच ऑफ द फॉलोइंग इज इन दी इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा गया था कि फ्रिक्शन के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि फ्रिक्शन इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाएं, कुछ ऐसा पूछा गया था। तो सबसे कम जो होता है फ्रिक्शन फोर्स जो लगता है वो रोलिंग में लगता है, उससे बड़ा फ्रिक्शन फोर्स होता है फिर आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन फोर्स, और सबसे बड़ा फ्रिक्शन फोर्स होता है स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स। स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स में सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन फोर्स लगता है यहाँ पर, ये रफ़ सरफेसिस पे ज़्यादा काम करता है। और जब जब बॉडी जो कि मोशन रेस्ट में होती है उसको मोशन में लाने के लिए जो सबसे पहला फ्रिक्शनल फोर्स लगाया जाता है वो स्टैटिक फ्रिक्शनल फोर्स ही लगाया जाता है। बाकी यहाँ पर पूछा गया था कि द एलिफेंट इन दी वॉन्ग बुक, इसके ऑथर कौन थे, तो ये काल्की कोचिन जो थे इसके ऑथर थे। यहाँ पर एक इन्वॉल्वमेंटल डे की थीम पूछी गई थी कि इन्वॉल्वमेंट जो भी अर्थ डे हुआ था तो इसके ऊपर जो थे थीम पूछी गई थी, इन्वॉल्वमेंटल डे की थीम पूछी गई थी और एक अर्थ डे की थीम भी पूछी गई थी। तो अर्थ डे की थीम जो पूछी गई थी 2022 अर्थ डे थीम थी, तो बता दूँ इसकी थीम थी इन्वेस्ट इन आर प्लैनेट, तो कुछ इस नाम इससे इन्वेस्ट इन आर प्लैनेट इस तरह से जो थी इसकी थीम थी, यहाँ पर अर्थ डे की थीम थी। तो इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा इन्वेस्ट इन आर प्लैनेट। बाकी पूछा गया था सिकंदराबाद और हैदराबाद में लेक पूछा गया था कि कौन सी पाई जाती है, तो हुसैन सागर लेक जो है पाई जाती है। बाकी कॉमनवेल्थ गेम 2022 में जो था कि किस स्पोर्ट में भारत ने गोल्ड मेडल नहीं जीता, तो ऑप्शंस में जो बच्चे बता रहे थे कि शूटिंग था एक, तो शूटिंग इसका आंसर हो जाएगा। शूटिंग एक्चुअली इंक्लूडेड ही नहीं था कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में। इसके अलावा हमने रेसलिंग में, बॉक्सिंग में, या फिर आप बात कर लें आपके और भी जितने भी इवेंट है, लॉन बॉल्स, इवन लॉन बॉल्स में हमने इस बार गोल्ड मेडल जीता था, उसमें वेट लिफ्टिंग में जीता था, तो बहुत से इवेंट, बैडमिंटन में, टेबल टेनिस में, तो हर जगह हमने गोल्ड मेडल जीते हैं। तो अगर शूटिंग ऑप्शन में है तो शूटिंग इसका आंसर हो जाएगा। बाकी गंगा दशहरा पर्व जो है ये हिंदू कैलेंडर के हिसाब से कब मनाया जाता है, तो यहाँ पर ये जो है ज्येष्ठ के महीने में शुक्ल पक्ष की दशमी को बनाया जाता है ये गंगा दशहरा का त्यौहार। एक पूछा गया था कि यहाँ पर अवध को ब्रिटिश में जो है कब, अवध को जो है ब्रिटिश ने कब अपने अंडर जो था इसको अक्वायर किया था, तो ये 1856 में किया था। अवध जो था ब्रिटिश कॉलोनी के अंदर आ गया था। बाकी बंगाल का फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन बने थे, तो ये पूछा था कि लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग जो थे पहले गवर्नर जनरल बने थे यहाँ पर, या फिर अगर वाइसरॉय पहला पूछ ले तो आपका यहाँ पर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग आ जाएगा आपका आंसर। लेकिन गवर्नर जनरल पहले वो करते थे बंगाल के, जब प्रेसिडेंसी जो थी केवल बंगाल में चलती थी तो तब गवर्नर जनरल होते थे, तो वॉरेन हेस्टिंग्स का आंसर हो जाएगा। बाकी यहाँ पर 5 ईयर प्लान का मोटिव पूछा गया था, इसमें एक्जैक्ट पूछा नहीं गया था कि कौन से ईयर प्लान था, कि यहाँ पर कुछ बच्चे फोर्थ बता रहे थे, तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से रिलेटेड हो जाएगा फोर्थ ईयर प्लान जो है, फिफ्थ ईयर प्लान जो है वो आपका इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से रिलेटेड हो जाएगा। बाकी एक्जैक्ट आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कौन सी ईयर प्लान का ऑब्जेक्टिव पूछा गया था यहाँ पर। बाकी यहाँ पर विकास की रेट को इंक्रीज़ करने का एक क्वेश्चन पूछा गया था कि विकास की दर जो होती है वो कैसे पर कैपिटा इनकम, जिसे आप कह सकते हैं कि पर कैपिटा इनकम जो है ये किस हिसाब से कैलकुलेट की जाती है। तो पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट करने का तरीका होता है कि उस किसी एरिया में रहने वाले सभी लोगों की जो है टोटल इनकम, और उसको डिवाइड करा जाता है उसी एरिया में रहने वाले टोटल पॉपुलेशन से। यानी जैसे एक एरिया में आपके 100 लोग हैं और हर एक की इनकम 10,000 है, तो टोटल इनकम आपकी जो है 10 लाख हो जाती है, और उसको डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ़ पीपल 100 से, तो यानी पर कैपिटा इनकम आपकी 10,000 बन जाएगी। तो इस तरह से सॉल्व किया जाता है, पर कैपिटा इनकम का फॉर्मूला निकाला जाता है। दोस्तों ये जो थे आपके टोटल आपके 3 शिफ्ट के क्वेश्चंस आपको मिले हैं, बाकी जो है 4 शिफ्ट से अभी क्वेश्चन हमें नहीं मिल पाए हैं। तो जो भी क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं तो हम आपको उसको अपडेट कर देंगे, आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में लेके आएंगे तुरंत।
तब तक के लिए आप इसको पढ़िए और कीप लर्निंग एंड बेस्ट ऑफ लक टू द ऑल द स्टूडेंट्स जिनका कल एग्ज़ाम है। थैंक यू वेरी मच एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एजुकेशन मानिया।